वेल्डिंग और बेडिंग में क्या फर्क है? दरअसल वेल्डिंग में पहले चिंगारी निकलती है और फिर हमेशा के लिए गठबंधन हो जाता है, लेकिन बेडिंग में पहले गठबंधन होता है और जिंदगी भर चिंगारियां निकलती रहती है। ABCD सुनाओ। संता ABC। टीचर और सुनाओ। संता और सब बढ़िया, आप सुनाओ। लड़कियां भी अजीब होती हैं, तैयार होने के लिए पार्लर जाती हैं और पार्लर जाने के लिए भी तैयार होती हैं। इतना सन्नाटा क्यों है भाई?